Hello everyone, welcome to our channel. This is Ramvilas House. So let's get started. अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा घोषणा किए जाने के एक साल से भी कम समय बाद इंडियन नेवी अब 24 MH-60R सी हॉक एंटी सबमरीन वारफेयर हेलीकॉप्टर्स की खरीद करेगा। लॉकहीड मार्टिन ने इसका फर्स्ट लुक से पर्दा हटा दिया है। पिछले कुछ सप्ताह से लॉकहीड मार्टिन इंडिया इस बात का इशारा ट्विटर के द्वारा कर रहा था कि MH-60R रोमियो को इंडियन नेवी डे के अवसर पर इसके फर्स्ट लुक का अनावरण किया जाएगा। मई में लॉकहीड मार्टिन की सहायक कंपनी सिकोरस्की ने भारतीय नौसेना के लिए MH-60R के निर्माण के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। मई में एक रक्षा प्रकाशन ब्रेकिंग डिफेंस ने बताया कि अमेरिका भारत को प्राथमिकता के आधार पर MH-60R डिलीवर करेगा। अमेरिकी नौसेना ने सिकोरस्की को अपने 3 नए MH-60R सी हॉक्स लेने की अनुमति दी और अगले वसंत तक भारत पहुंचाने के लिए भारतीय मानकों के अनुसार संशोधन करना शुरू कर दिया। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती गतिविधियों के कारण इन हेलीकॉप्टर्स की त्वरित सप्लाई का कदम उठाया गया। MH-60R अमेरिकी नौसेना का प्राइमरी एंटी सबमरीन और एंटी सरफेस वारफेयर हेलीकॉप्टर है। इसका इस्तेमाल सेना के परिवहन और कार्गो मिशन के लिए भी किया जा सकता है। MH-60R वर्तमान में अमेरिकी नौसेना और रॉयल डेनिश नौसेना, रॉयल ऑस्ट्रेलियन नौसेना और रॉयल सऊदी नौसेना बलों के साथ सेवा में है। इसका ऑर्डर ग्रीस ने भी दिया है। MH-60R रोमियो हेलीकॉप्टर्स इंडियन नेवी को और मजबूत करेगा। डील के अनुसार भारत को $2.6 बिलियन में 24 हेलीकॉप्टर्स मिलेंगे। इन हेलीकॉप्टर्स का उपयोग नौकाओं पर हमला करने में किया जा सकता है। इसको सबमरीन हंटर्स भी कहा जाता है क्योंकि इनसे सबमरीन्स को हंट किया जा सकता है। इन हेलीकॉप्टर्स से हेलीफायर मिसाइल और गाइडेड मिसाइल को भी लॉन्च किया जा सकता है। दोस्तों, उम्मीद है आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको डिफेंस रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।